क्वेश्चन पेपर दैट इज ऑफ योर पीरियोडिक टेस्ट, सॉरी नॉट पीरियोडिक टेस्ट, दिस वाज योर टर्म वन. ठीक है, दिस वाज योर टर्म वन बिकॉज यू हैव फिनिश्ड एंड कंप्लीटेड विद द टर्म वन एंड नाउ विल बी स्टार्टिंग विद द टर्म टू, दैट इज अ न्यू टर्म एंड दैट इज गोइंग टू बी सब्जेक्टिव नाउ ऑनवर्ड्स. ओके, सब्जेक्टिव प्लस ऑब्जेक्टिव बोथ फॉर नेक्स्ट टर्म. You will be sitting for both subjective and objective tests as well as the papers. Till now, it was MCQs and they are now over. And you just listen to the answers. If you have any controversial answer for you, then you can please ask me. You can please raise up your hand and ask me. Okay. So now let us start. One second. Anju. So now let us start with the first answer of set A. An example of the exile presentation is, what is an example of the exile presentation? It's Argemon, Dianthus, Lemon, or Marigold. It is C answer, that is Lemon. Okay. The following diagrams represent the type of the estivation in Corolla. Ye following diagrams hain, agar aapko dekhne hain, jinka ye set nahi tha, one second. Anji, so these are the estivations and you had to match it with these estivations. Okay, the names have been given, right? Hold on. Anji. So what was the match? First one is the velvet. Second is twisted. Third one is with three overlapping. It is imbricate. And last is vexillary, obviously. Okay. So vexillary last thi. Wo toh aapko pata hi tha. So answer could have been D. Correct? Which of the following floral formulas correctly shows the flower having the following characters? I'm writing it side by side. If you want to note down, one is C, second was D. Okay. Now the third is, which of the following floral formulas correctly shows the flower having the following characters, namely zygomorphic. Zygomorphic ke liye kya symbol hota hai? Like this. Theek hai? Then bisexual. Bisexual it could have been this one. Theek hai? Then five, polysepals. Poly का मतलब क्या होता है? Not fused. ठीक है? So sepals के ऐसे होते हैं और ये five, not fused, right? Then five, gamopetalous. Five gamopetalous. Five corolla, gamo means they are fused. ठीक है? Next is stamens five. Stamens means androecium. So the next out here will be androecium, which is going to be five now, and stamens five. बाइकार्पिलरी सिन कार्पस इंफीरियर ओवरी. तो बाइकार्पिलरी मतलब दो कार्पल्स हैं, सिन कार्पस मतलब फ्यूज्ड हैं, इंफीरियर मतलब नीचे नहीं ऊपर लाइन आई, यहाँ टू के ऊपर आई या जी के ऊपर. तो यहाँ आपके आंसर में जी के ऊपर लाइन था, दैट इज इन ऑप्शन डी. ठीक है, सो आंसर इज डी. जब ऐसे क्वेश्चन आते हैं, क्योंकि बेटा आंसर क्वेश्चन ऐसे अभी भी आएंगे आपको. ठीक है, ऐसा नहीं है कि एमसीक्यू खत्म ही हो गए, क्वेश्चंस अभी भी आएंगे. और रादर अब 10 क्वेश्चंस होंगे, 10 के 10 डिफरेंट और थॉटफुल होंगे, क्योंकि अब यहाँ पे क्या है, आपको ऐसे मैच वाले या आइडेंटिफाई वाले कुछ भी ऐसे क्वेश्चंस जो हैं वो कुछ दो आ गए, तीन आ गए, है ना. तो पर अब नहीं ऐसा आएगा, एक मैच आएगा, एक करेक्ट स्टेटमेंट आएगा, एक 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 करके हर टाइप का एक एक एमसीक्यू आएगा. सो दैट इज अगेन गोइंग टू बी डिफिकल्ट. सो डोंट टेक इट वेरी लाइटली. नाउ दैट यू आर गोइंग टू सिट फॉर द ऑब्जेक्टिव एंड सब्जेक्टिव, you will be not hurt with this objective one. Okay, don't take it very lightly, and rather you people are preparing for your NEET exams, you should come up more with your MCQs, hai na. Okay, so coming to the fourth question of set A again. Obliquely placed ovary and swollen placenta is associated with which of the following families? Obliquely placed ovary, swollen placenta, ye humne ek hi family padhi thi, solanaceae, uske hi dono characters hain. So here the answer is B. Fourth answer is B. Okay. Next is, find out the pairs which are correctly matched with respect to the estivation in the plants. अब यहाँ पे एक example दिया है आपको और साथ में दिया है उसका estivation. तो आपको correct match ढूंढना है. First is velvet calotropis. Is it correct? Yes or not? Yes. Put your thumbs up for the yes, thumbs down for no. हाँ जी. Was it a correct match? Velvet and calotropis. Yes or no, this was a correct match. Velvet is shown in calotropis plants. Second is twisted in beans. Is it correct? Twisted in beans. Yes, give me the answer. Twisted estivation is seen in the beans? No.
it is not seen. Third is imbricate in cachia. Cachia fistula. Cachia mein hoti hai imbricate. Yes. Anji. Yes. Cachia mein hoti hai imbricate. Right diya. Very good, Ramanji. Next is vexillary in China rose. No. Vexillary corolla ki hoti hai aur wo sirf P mein hoti hai. Theek hai. So one and three are the correct answers and answer is C. ठीक है. सो यहाँ पे अगर आपको क्वेश्चंस ऐसे आते हैं बेटा तो क्वेश्चन में ही सॉल्व किया करो इन चीजों को. ठीक है. राइट रमनजीत, वेरी नाइस. नेक्स्ट इज सिक्स्थ क्वेश्चन. विच ऑफ द फॉलोइंग सब्सटेंसेस इफ इंट्रोड्यूस्ड इनटू द ब्लड स्ट्रीम वुड कॉज कोएगुलेशन ऑफ द ब्लड एट द साइट ऑफ द इंट्रोडक्शन. विच ऑफ द फॉलोइंग आर गोइंग टू इफ इंट्रोड्यूस्ड इनटू द ब्लड दे आर गोइंग टू कॉज द कोएगुलेशन. कोएगुलेशन किसकी वजह से होती है. वेदर इट इज हेपरिन, it is fibrinogen, prothrombin or thromboplastin. Blood clotting kiski wajah se hoti hai. Blood humne ek component padha tha, that is the blood as a tissue, fluid tissue. Uske char components hain. Aur thromboplastin agar introduce kar diya jaye to ye release karega coagulation ka further process. So yani ki yahan pe answer aana chahiye aapka 6 ka D. Theek hai, thromboplastin. If you have any controversial answer, then please raise your hand. Otherwise, you for the answers giving, you please don't raise your hand. Okay. If it is true false types, then you can simply just put on. Hanji Sahaj, you have a problem. You can just put on thumbs up and thumbs down. Hanji Sahaj, bolo. Ma'am, fibrinogen hona chahiye iska. Fibrinogen to beta last step pe iska. ब्लड क्लॉटिंग आपके टेंथ में गिरेगी तो हुई है इसका. फिब्रिनोजेन तो ऑलरेडी उसके अंदर प्रेजेंट होता है ब्लड के अंदर. और ये लास्ट स्टेप है जहां फिब्रिनोजेन थ्रोम्बिन की प्रेजेंस में फिब्रिन बनाता है ना. ओके मैम. फिब्रिनोजेन तो ऑलरेडी सॉल्युबल फॉर्म में ब्लड स्ट्रीम के अंदर ही पड़ा तो हमने इंट्रोड्यूस क्यों करना है उसको. हमारा हर रोज कोई क्लॉटिंग तोड़ना हो रहा है ब्लड का, है ना. ओके. नेक्स्ट इज थोड़ा सा आपको प्रीवियस नॉलेज भी ऐड करनी चाहिए जब भी आपको ऐसे कोई क्वेश्चन आते हैं. ठीक है. नेक्स्ट इज टेंडन्स एंड लिगामेंट्स आर स्पेशलाइज्ड टिश्यूज ऑफ व्हाट काइंड. हाँ जी, स्पेशलाइज्ड टिश्यूज ऑफ दे आर लूज कनेक्टिव टिश्यू और द फाइबरस, क्योंकि नर्वस और कनेक्टिव तो है ही नहीं है. लूज है कि फाइबरस है. लूज में सिर्फ आपने पढ़े थे एरोलर और एडिपोज, तो ये क्या है, फाइबरस. आंसर इज सी. ठीक है. नेक्स्ट, बाइपोलर न्यूरॉन्स. बाइपोलर न्यूरॉन्स आर फाउंड इन और दे अकर इन रेटिनोफाइट. बाइपोलर क्या होता है, जब आपको ये ऐसे कुछ टर्म्स नहीं पता, मैंने आपको बताया था कभी कोई न्यू टर्म आ जाए तो आपने इसको स्प्लिट करना है. बायो में हमेशा स्प्लिट द टर्म. बाय मींस टू, पोलर मींस पोल्स. कौन से होते हैं न्यूरॉन के पोल्स, एक तो उसका रिसीविंग एंड डेंड्राइट, है ना, जो कि लगा है यहाँ स्टार शेप स्ट्रक्चर के ऊपर जो हमने बनाया था, फिर रिमेम्बर, फिर उसके बाद जहां ये एंड होती है तो वहां पे बनाती है नॉब्स. तो पोल्स क्या हुए, एक तो हमारा ये पोल है, एक हमारा ये पोल है. तो मतलब सिर्फ उसके पास दो ही पोल्स हों, ये ब्रांचेस और सब ब्रांचेस ये इतना सारा कुछ ना हो, दो ही पोल्स हो, सिर्फ एक डेंड्राइट ऐसा और एक इसके पास नीचे नर्व एंडिंग ऐसा, है ना. तो मतलब क्या है कि सिर्फ एक ही जगह से इंफॉर्मेशन उठाया और एक ही जगह को आगे पास ऑन दिया, स्प्रेड फॉर्म में नहीं दिया. ठीक है, मल्टीपोलर नहीं है ये, बाईपोलर है. तो बाईपोलर न्यूरॉन्स किस में होंगे, रेटिनाफ आई. ऑफकोर्स रेटिनाफ आई में क्या होता है, रेटिना इज टू टेक द इमेज एंड बैक इट इज गोइंग टू द ब्रेन. तो एक से लिया एक को दिया, है ना. सो दैट इज रेटिना ऑफ आई दैट शोज द बाइपोलर, करेक्ट. सेकेंड इज ऑल्फैक्टरी एपिथीलियम. ऑल्फैक्टरी क्या होती है, स्मेल नोब्स, है ना, ऑल्फैक्टरी नोब्स. ऑल्फैक्टरी एपिथीलियम अगेन अ सेंस ऑर्गन. सेंस ऑर्गन दे विल बी कैचिंग वन सिग्नल, पासिंग ऑन वन सिग्नल. सो दैट इज अगेन द करेक्ट आंसर. ओके. नेक्स्ट इज इनर एयर. इनर एयर मीन्स अगेन अ सेंस ऑर्गन. Sense organ catching from one, giving to another. That's it. So bipolar is present and brain. Brain is not. Brain has to collect it from all. ठीक है, brain को सब organs से लेना है, सब organs को देना है information. So इसलिए brain में कभी भी bipolar नहीं हो सकता था. So your answer for 8 is 1, 2, and 3 are correct. ठीक है, that is A option. Which one of the following is correct pairing of the body part and kind of muscle tissue that moves it? Question is, which of the following is correct pairing of the body part? अच्छा, body part दिया है
और काइंड ऑफ मसल टिश्यू जो उसको मूव करवाने में हेल्प कर रहा है दैट इज गिवन. सो व्हाट इज दिस? हार्ट वॉल, इनवॉलेंट्री अनस्ट्राइटेड मसल. नो, दिस इज नॉट अ करेक्ट पेयर, क्योंकि हार्ट वॉल में इनवॉलेंट्री अनस्ट्राइटेड तो होंगी नहीं, कार्डियक होती. ठीक है, बाइसेप्स ऑफ अपर आर्म, स्मूथ मसल टिश्यूज. बाइसेप्स में कौन सी मसल टिश्यूज होती हैं? आर दे द स्मूथ मसल टिश्यूज ऑफ द अपर आर्म, बाइसेप्स एंड ट्राइसेप्स में? हाँ जी, कौन सी मसल आर्म्स होती है, सॉरी कौन सी मसल फाइबर्स होती हैं? स्मूथ होती हैं, स्ट्राइएटेड और अनस्ट्राइएटेड? दो ही होंगी, दोनों में से कोई एक होंगी. When you are contracting it, you are doing it by on your own will, na? They are not contracting by themselves every time. हर बार आपका हाथ अपने आप तो पीछे आ नहीं जाता, आप चाहो तो हाथ पीछे आएगा ना. So that is, it is striated. That is, it is skeletal, not the smooth or unstriated. This is again a wrong. Abdominal wall with smooth muscles. Abdominal wall is having the smooth muscles. हाँ जी, is it a correct pair? Abdominal wall, abdomen. अच्छा, एब्डोमिनल वॉल मतलब आपका पूरा एब्डोमिनल रीजन, नॉट जस्ट द स्टमक. नो अर्शप्री, दैट इज रॉन्ग. एब्डोमिनल वॉल मींस योर होल एब्डोमिनल कैविटी. ठीक है, वी आर नॉट सेइंग द एब्डोमिनल वॉल ओनली फॉर द स्टमक. ओके, स्टमक नहीं बोला हमने कल. सो दिस इज अगेन रॉन्ग. दैट इज अ स्किन है, स्किन के नीचे मसल टिश्यूज जो है वो अपने आप तो कंट्रैक्शन दे नहीं रहे. अगेन ये स्मूथ तो नहीं आएगा. ठीक है, सो नन ऑफ दीज, यस ऑफ कोर्स, नन ऑफ दीज इज एन आंसर. कोई भी इसमें से करेक्ट पेयर नहीं. ठीक है, सॉरी, आंसर लिखते हैं. दिस इज 9B. विच स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट? यू पुट योर थम्स अप एंड थम्स डाउन फॉर करेक्ट एंड इनकरेक्ट. विच स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट? मास्ट सेल्स एंड बेसोफिल्स सिक्रीट हिस्टामिन एंड हिपारिन. इज इट करेक्ट? आपको इनकरेक्ट ढूंढनी है, सॉरी. हाँ, तो इज दिस इनकरेक्ट? मास्ट सेल्स हिस्टामिन और हिपारिन सिक्रीट करते हैं, बेसोफिल्स एंड मास्ट सेल्स. They do secrete the heparin and histamine. That is because of which your immunity is created. Okay. Next is, mast cells are smaller than basophils with a bilobed nucleus. Mast cell में bilobed nucleus नहीं होता और ये बड़े साइज के होते हैं. Basophils होते हैं WBCs वाले cells. तो ये wrong है. ठीक है, B is wrong. Mast cells are long-lived. Basophils are short-lived. Okay. Mast cells are relatively sessile. Basophils are mobile. Sessile means immovable. And basophils are mobile. Yes, that is also correct because of the bloodstream. They are movable. So the answer for 10 is B. Answer jo hai apka, that is B statement is correct. Incorrect. Yahan pe answer aayega. Anji Aditi, what is the problem? Ma'am, B point dobara samjhana. B wala point? Yes, ma'am. Bilobed nucleus jo hota hai na, bache, wo aap WBCs ke structures dekhenge na. तो उनमें इस तरह से बाइलोब्ड न्यूक्लियस ऐसे आपको स्ट्रक्चर्स मिलेंगे ऐसे. ठीक है, बाइलोब्ड न्यूक्लियस, दो लोब्स बने हुए न्यूक्लियस के. तो ये स्ट्रक्चर्स जो हैं वो बोल रहा है बेसोफिल्स विद अ बाइलोब्ड न्यूक्लियस होते हैं और मास्ट सेल्स आर स्मॉलर देन बेसोफिल्स विद अ बाइलोब्ड. मतलब क्या है कि मास्ट सेल के अंदर ही ऐसा न्यूक्लियस होता है. क्या हमने ऐसा न्यूक्लियस बनाया था जब हमने डायग्राम बनाया था एरोलर का? नहीं बनाया था. ठीक है, क्योंकि ये उसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर है ही नहीं. ये फीचर है बेसोफिल्स का. जब उल्टा लिख दिया यहाँ पे कि मास सेल्स छोटे हैं और बाइलोब न्यूक्लियस वाले हैं, जो गलत है. बेसोफिल्स, आपको स्टेटमेंट थोड़ा कंफ्यूजिंग डाल दिया यहाँ पे. मास सेल्स आर स्मॉलर देन बेसोफिल्स विद द बाइलोब न्यूक्लियस. मतलब बेसोफिल्स की बात नहीं हो रही है, मास सेल की बात हो. ठीक है, ओके. नेक्स्ट क्वेश्चन इज 11. ओके, दिस वॉज अ डायग्राम. आई न्यू इट. मेरे ख्याल से यही वाला मैक्सिमम्स ने गलत किया है. ये देखिए डायग्राम, अगर आपको दिख रहा है. हाँ जी, इज इट विजिबल? So this was the diagram and the labels were A, B, C and D. ठीक है, ये labelings हैं. नीचे आपको ये labeling के लिए parts दिए हुए हैं. अब आपको label करना है A, B, C, D में correct वाला part कौन सा represent कर रहा है, क्योंकि नाम तो हमने लिखवाने नहीं थे. तो इसीलिए आपको representing the correct name इस तरह का question डाला है. So now here, what is A? A is very clear. What is A? इट इज क्रिस्टे इनर मेम्ब्रेन साइटोप्लाज्म SER RER RER है ना. RER है, देखो यहाँ पे एक मिनट. हाँ जी, दिस इज RER क्योंकि राइबोसोम्स बने हुए ऊपर दिख रहे हैं. रफनेस है और क्लियरली दिखाती हूँ, एक मिनट. हाँ जी, इज दिस क्लियर ना? सो दिस इज व्हाट इज ए हेयर, इट इज RER. ओके, व्हाट इज बी? कैन यू टेल मी व्हाट इज बी? बी कहाँ नजर आ रहा है? ये ट्यूब्यूल्स, ये रही.
बिल्कुल प्लेन है, राइबोसोम्स के बगैर है. सो दिस इज SER, ठीक है, SER है फोर्थ आंसर, मतलब फोर्थ है, बी का लेबल फोर्थ है. सी में क्या है, सी कहाँ है, ये बीच में डॉटेड. तो ये ER किसके बाहर लगे हुए हैं, न्यूक्लियस के बाहर, तो ये डॉटेड क्या होगा इसका, फिर न्यूक्लियोप्लाज्म, न्यूक्लियोप्लाज्म गिवन है, नहीं गिवन है, न्यूक्लियस गिवन है, तो ये न्यूक्लियस ले सकते हैं हम, है ना. सो दिस इज न्यूक्लियस, सी इज न्यूक्लियस. नाउ व्हाट इज डी, डी वाज एन एम्प्टी स्पेस अराउंड द ER, वाज इट एन एम्प्टी स्पेस, इज देयर एनी एम्प्टी स्पेस अराउंड द ER, नो, दैट इज फिल्ड विद द साइटोप्लाज्म. सो व्हाट इज डी हियर, साइटोप्लाज्म ऑप्शन है थ्री, ठीक है, दिख रहा है आपको डी कहाँ लेबल किया, देखो डी कहाँ मार्क किया हुआ है, खाली जगह में, तो खाली जगह में क्या आ रहा है, साइटोप्लाज्म आ रहा है. सो दिस वाज डी थ्री, ठीक है. ऑप्शंस आपकी ए वाली बन रही है, देखो ए पे 5, बी पे 4, सी पे 8, ए डी पे 3. सो दिस वाज द करेक्ट आंसर ए, 11th क्वेश्चन ऑफ सेट ए, दैट इज हैविंग द आंसर ए. 12th क्वेश्चन, 12th इज अकॉर्डिंग टू द फ्लूइड मोज़ेक मॉडल, सेल मेम्ब्रेन्स आर सेमी फ्लूइड where lipids are integral proteins can diffuse randomly. In recent year, this model has been modified in this regard. Which of the following statement is incorrect? अब ये जो model है, उसको modification दिया है, तो इनमें से कौन सा इसमें से incorrect है? Correct, incorrect statement है. Now again, you put your thumbs up and thumbs downs, please. Proteins can travel within the lipid bilayer. Is it true or false? आपको incorrect ढूंढना है. Is this correct or incorrect? हाँ जी, दिस इज करेक्ट. प्रोटीन्स तो बीच में है ही है ऑलरेडी, तो उसने मॉडल चेंज थोड़ा कर दिया, इन रिगार्ड टू दिस मॉडिफाई किया, ठीक है, मॉडिफिकेशंस हुई हैं कुछ, लेकिन उनमें से कौन सा इनकरेक्ट है, तो उसके हिसाब से अगर हम चले तो प्रोटीन्स तो बीच में थी ही इंटेग्रल, तो ये करेक्ट है, इट इज नॉट इनकरेक्ट. नेक्स्ट इज प्रोटीन्स कैन रिमेन कन्फाइंड विद इन द सर्टन डोमेन्स ऑफ द मेम्ब्रेन, ऐसा होता है क्या, सर्टन डोमेन्स ऑफ द मेम्ब्रेन में ही रहती हैं प्रोटीन्स? ऑफ कोर्स, तभी तो हमने बोला था कि गेट्स बने होते हैं, है ना, प्रोटीन्स के कुछ गेट्स होते हैं, स्पेशलाइज्ड गेट्स होते हैं, जिसमें से ट्रांसपोर्टेशन होता है. ऐसा नहीं है कि सारी प्रोटीन एक ही जगह इकट्ठी हो जाएगी और बाकी मेम्ब्रेन खाली रह जाएगी, ऐसा तो नहीं है. तो कुछ स्पेशल डोमेन, स्पेशल एरिया, स्पेशल रीजन है जहां प्रोटीन्स अपने हिसाब से अरेंज है, ठीक है. प्रोटीन्स कैन ऑल्सो अंडरगो फ्लिप फ्लॉप मूवमेंट्स इन लिपिड बायलेयर, इज इट फ्लिप फ्लॉप मूवमेंट्स? हाँ जी, फ्लिप फ्लॉप होता है मूवमेंट में कि नहीं होता? इनकरेक्ट ढूंढना है आपको. आपको ट्रांसपोर्टेशन समझाया था मैंने, मेरे ख्याल से क्या किया था हमने, करियर मॉलिक्यूल्स ओपन वन साइड, ओपन ऑन अनदर साइड, सो दैट इज फ्लिप फ्लॉप, है ना. सो दैट इज अगेन अ करेक्ट स्टेटमेंट. मेनी प्रोटीन्स रिमेन कम्प्लीटली एम्बेडेड विद इन द लिपिड बायलेयर, मेनी प्रोटीन्स कम्प्लीटली रिमेन एम्बेडेड, बहुत सारी प्रोटीन्स क्या लिपिड बायलेयर के बीच में फिक्स्ड है? हमने जब डायग्राम बनाया था तो कितना बड़ा हमने बायलेयर बनाया था, हमने एक इंटेग्रल प्रोटीन बनाया था, जबकि इंटरनल और एक्सटर्नल कितने सारे बना दिए थे, है ना, याद है? तो बीच में कंप्लीटली एम्बेडेड विद इन द लिपिड बायलेयर नहीं होगा, वो नहीं है, दैट इज एन इनकरेक्ट स्टेटमेंट. इट इज नॉट कंप्लीटली एम्बेडेड विद इन द लिपिड लेयर, बट इट कैन बी प्लेस्ड एट आउटर और इनर सर्फेस मोर कॉमनली. ओके, सो 12th आंसर इज डी. 13th question, consider the following statements and select the correct options. The endomembrane system include plasma membrane, ER, Golgi complex, lysosome and vacuoles. अच्छा, आपको फिर से क्या ढूंढना है, करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढना है. हाँ जी बताइए, put your thumbs up and down please for the correct and incorrect statements. The endomembrane system include plasma membrane, ER, Golgi complex, lysosome and vacuoles. Is it incorrect or correct? Confused? हाँ, Anjali is saying not correct. Very good. This is because it does not include the plasma membrane. ER है, Golgi है, lysosome है, vacuole है, लेकिन plasma membrane तो नहीं था ना, वो तो हमने पहले अलग से पढ़ लिया था. Next is next option is ER helps in transportation of substances, synthesis of proteins, lipoproteins and glycogens. Anji. You have to find the correct option out here. The endomembrane system, correct option ढूंढना है.
एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम इंक्लूड्स अ प्लाज्मा मेम्ब्रेन, बट वन थिंग इज लाइक अगर हम ये भी कंसिडर करें कि अगर ER, लेट्स सी अगर कोई और नहीं आती तो यहाँ पे हम कंसिडर कर सकते हैं इसको, क्योंकि प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो है ER दोनों बनाती हैं, लिपिड्स भी बनाती हैं और प्रोटीन्स भी बनाती हैं, और वो दोनों चीजें चाहिए होती हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन को बनने के लिए, तो वो भी लिया जा सकता है। चलो लेट अस कंसिडर, ये इसको पार्शियल यस रखो, आगे देखते हैं, अगर सारे इनकरेक्ट हुए तो फिर वही पार्शियल वाला ही हमारा सही होगा, नहीं तो हमें कंफ्यूजन होगा, हम देखते हैं। ठीक है, ओके। ER हेल्प्स इन ट्रांसपोर्टेशन ऑफ सब्सटेंसेस, सिंथेसिस ऑफ प्रोटीन्स, लिपोप्रोटीन्स एंड ग्लाइकोजन, नो ग्लाइकोजन इज प्रोड्यूस्ड बाय ER, है ना, सो दैट इज रॉन्ग, ओनली प्रोटीन्स एंड लिपिड्स आर प्रोड्यूस्ड, दिस इज रॉन्ग। थर्ड इज राइबोसोम्स आर इन्वॉल्वड इन प्रोटीन सिंथेसिस, दैट इज करेक्ट, दिस इज ऑल्सो करेक्ट, सी वाला भी करेक्ट है, ओके। नेक्स्ट इज माइटोकॉन्ड्रिया हेल्प इन ऑक्सीडेटिव, अच्छा नीचे हैं ऑप्शंस, आई वॉज कन्फ्यूज, आई थॉट हमें इसी में से ढूंढना है, सॉरी सॉरी, ओके बैक अगेन, दोबारा फिर से पढ़ते हैं, फिर वो पार्शियल इनकरेक्ट को छोड़ दो, ठीक है, पार्शियल इनकरेक्ट छोड़ दो, ए अलोन वाला तो गलत ही हो गया हमारा, ओके सी इज करेक्ट, फिलहाल सी इज करेक्ट, राइबोसोम्स आर इन्वॉल्व इन प्रोटीन सिंथेसिस। डी वाला क्या है, माइटोकॉन्ड्रिया हेल्प इन ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइजेशन एंड जनरेशन ऑफ द ATP, ये भी करेक्ट है, सी भी करेक्ट है, डी भी करेक्ट है, और अब बी पे क्वेश्चन आ गया, क्योंकि हमारे पास ऑप्शंस हैं बी सी एंड डी, ए अलोन, बी अलोन, सी अलोन, सो आंसर इज ए, बी सी एंड डी। आई विल कंफर्म फॉर ER ग्लाइकोजन, अब ग्लाइकोजन हमने बनाया तो था मेरे ख्याल से, नहीं उस पे बनाया था, ग्लाइकोजन ER प्रोड्यूस करती है क्या ग्लाइकोजन, हाँ जी, एनी वन हैविंग एनी आइडिया, क्योंकि सी एंड डी तो दोनों इकट्ठे ए में ही आ रहे हैं, सो आंसर विल बी बेटरली बी सी डी। एनीवन हैविंग एनी आइडिया दैट डज द ER प्रोड्यूसेस ग्लाइकोजन, ग्लाइकोजन इन व्हाट कंसर्न दे आर सेइंग आई एम नॉट श्योर, आई विल जस्ट कंफर्म दिस एंड आई विल टेल यू राइट टुमारो डेफिनेटली। नेक्स्ट क्वेश्चंस वी विल डिस्कस इन द फर्दर क्लासेस, ओके, टुडे पॉसिबली आई विल बी सेंडिंग यू द सॉल्व्ड पेपर, द होल टू सेट्स, ठीक है, फोटोज ऑफ दिस, पूरा टिक मार्क करके आपको अच्छे से भेज दूंगी मैं, और आप लोग एक बार उसको अच्छे से रिव्यू कर लेना, एंड इफ यू हैव एनी कॉन्ट्रोवर्शियल आंसर्स देन वी कैन डिस्कस इट हेयर, ओके, वी कैन डिस्कस द कॉन्ट्रोवर्शियल क्वेश्चन ओनली, बिकॉज टुमारो यू आर हैविंग योर PTM ऑल्सो, सो बिफोर योर PTM द थिंग्स शुड बी क्लियर टू यू, राइट, एनीबडी हैविंग एनी डाउट नाउ यू कैन आस्क मी।